surprising presentation of art's recent work presented by an innovative and creative artist from Gulbarga, Karnataka. Shaheed Pasha exemplifies relevance of his creative pursuits and instincts. An artistic amalgamation of various peculiarities of traditions and modernism in visual arts on an aesthetic plane. Vivid artworks reveal an artistic interaction between various characters and surroundings. These endeavors reveal various historical, social and mythological realisms having values of interactive communication with the neighborhood in a pragmatic yet modern way. In a way, it is an artistic dialogue of Shaheed Pasha to share his thoughts with the viewer through his unique stylish depiction of various realms of life on aesthetic plane to incorporate the amalgamation of traditional contemporary art with its modern counterparts using apt metaphors and ionic images in apt perspectives. Hi, I'm Suruchi Jamkar. I'm a contemporary Indian artist, and today I'm going to introduce you to Shaheed Pasha's brilliant work, which is based on Ramayana. Beautiful. Like, can you see the mothers? I am bad with names. Kaushalya, Kaikai, and Sumitra, and Ram. This is Bharat, and Lakshman and Shatrughna are behind. He has given such a beautiful contemporary twist. There's a milestone, there's a road leading to Maharaj Dashrath Nagari, and they're wearing shoes, and there are pacifiers, there are prams with water bottles, and the brand names tagging here. See, all these mothers have gone shopping and they're back from a shopping trip with their children. Isn't it like real good fun? So, a brilliant work of art by Shaheed, and I wish him all the best and a successful show at Jahangir Art Gallery. Thank you. Friends, I'm very glad to be here just to see Shaheed Pasha's exhibition. I've been observing his show from last maybe couple of decades, and his works are very promising and emerging without losing its journey. Slowly, his movement has reached to now very good climax, and I'm very glad to see his development, and the Jahangir Art Gallery also encouraging him, especially soon after the pandemic. So it's everybody to visit and have a glance and encourage and support, as Jahangir Art Gallery already supporting, and now viewers, art lovers, friends should visit and see and appreciate whatever the possible best support to Shaheed Pasha. His art is Pasha hails from a Deccani India, where the cultures have emerged, Hindu and Islamic and traditional, especially ethnicity of 15th century Vijayanagara dynasty. There is a specific traditional school called Lepakshi art, Vijayanagara style. It has taken a moment when Marathas came. This has gone to even deep south and Maratha school, then Vijayanagara style and Lepakshi style likewise. So he is continuing with that kind of a journey, taking elements of Hindu subjects and adding contemporary Indian world, whatever the technology is emerging, all kind of a day-to-day use of gadgets and all. You can see probably he will reach from, he will move out of it and reach to total contemporary without losing his own identity. I've been observing his exhibition last couple of decades. The journey is very clear and his movement is very promising. I wish you all the best. Probably he will make his own name in the age group of himself, and he will stand as an epitome one day. And I wish him all the best. Shaheed Pasha ke baare mein kya bolu, ye hamare family member hai aur he is a very good human being with a invention and visionary mind. And his art is are very beautiful, pleasant, invention, innovative, creative, visionary, and has a unique combinations of contemporary modern art
विथ हिंदू माइथोलॉजी। बॉम्बे में जो ये एग्जीबिशन चल रहा है मेरा जहांगीर आर्ट गैलरी में 9 नवंबर से 15 नवंबर तक रहेगा मुंबई में, जो इंडिया की बहुत ही मशहूर आर्ट गैलरी है जहांगीर आर्ट गैलरी, जहाँ पे मेरे 20 से ज़्यादा मतलब 20 पेंटिंग लगे हुए हैं और उनके सीरीज़ हैं रामायण और महाभारत से रिलेटेड मैंने कुछ काम किया है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे जो एक बड़ी पेंटिंग दिखाई दे रही है 5 फीट बाय 8 फीट की, यशोदास किचन मैंने इसका टाइटल दिया है। यशोदा जो है यहाँ पे कुकिंग में लगी हुई है और वो गैस सिलेंडर या कुकर है जो भी है पकवान में लगे हुए हैं। यक्ष यानी कि जो एंजल्स हैं उन्हें प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पे तरकारी है या जो भी वेजिटेबल उसमें बिजी हो गई हैं। और इसी तरह से यहाँ पर आप जो देख रहे हैं माखन की चोरी हो रही है, मैं जैसे कृष्णा ने माखन चोरी करते थे और यशोदा की डांट उन्हें पड़ती थी, तो उसी चीज़ को मैं यक्ष जो हैं इन्हें माखन प्रोवाइड कर रहे हैं और वो सब कैच कर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसी तरह से ये सारी बड़ी पेंटिंग्स जो एक्रेलिक पे बनी हुई है एक्रेलिक ऑन कैनवस पर और जहांगीर आर्ट गैलरी में लगी हुई है। और यहाँ पर मैंने फुटबॉल सीरीज में काम किया है और यहाँ पे कृष्णा है वो साथ में फुटबॉल को परचेस कर रहे हैं, मतलब एक शॉपिंग मॉल में फुटबॉल अपने अपनी पसंद के उन्होंने अपने हाथ में लिया है। इस पेंटिंग का इनॉग्रेशन श्रीमती रिम्पल भावेश परीख ने किया है जो नवी मुंबई से हैं शौर्य हाइट से, और सचिन गुप्ता जो बहुत ही बड़े रिनाउनेड बिजनेसमैन है और उनका एक खुद का गैलरी भी है, और इसी तरह से अनिल नायक श्री अनिल नायक जो जेजे स्कूल ऑफ आर्ट के प्रोफेसर रह चुके हैं उन्होंने इस पेंटिंग का एग्जीबिशन का आगाज़ किया। और आज ये दूसरा दिन है जहाँ पर काफ़ी सारे लोग गैलरी में आ रहे हैं जहांगीर आर्ट गैलरी में, बहुत ही अच्छा क्राउड बने हुआ है और काफ़ी दिग्गज लोग बड़े बड़े लोग यहां पर मौजूद हैं। इसी तरह से जो यहां पर एग्जीबिशन हुआ है जहांगीर आर्ट गैलरी में, आप जो पेंटिंग देख रहे हैं बैक साइड में 4 फीट बाय 6 फीट का बड़ा पेंटिंग है एक्रेलिक ऑन कैनवस पे, और मैंने यहाँ पर महाभारत से रिलेटेड एक पेंटिंग बनाया है जो म्यूज़िक को बहुत ज़्यादा मैंने इम्पोर्टेंस दिया है। इसके अंदर कृष्णा के हाथ में इलेक्ट्रॉनिक गिटार आप देख सकते हैं म्यूज़िक, और उनके हेडफोन लगे हुआ है एप्पल का, सिंगिंग चल रही है, उनके सारे साथी उनके दोस्त जो है सभी मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट्स को बजा रहे हैं और वो इंजॉय कर रहे हैं। एक सेलिब्रेशन का फॉर्म इसके अंदर मैंने बताने की कोशिश की है और इस पेंटिंग्स को काफ़ी सारे लोगों ने कल बहुत ही पसंद किया और कलरफुल पेंटिंग्स इसके अंदर मैंने बनाने की कोशिश की है। म्यूज़िक से रिलेटेड और एक पेंटिंग आप देख रहे हैं यहाँ पे, एक राजकुमार हैं उनके हाथ में वायलिन है और वो प्ले कर रहे हैं, उसके साथ साथ सारे यक्ष उनके साथ साथ दे रहे हैं ताल में ताल मिलाते हुए, उड़ते हुए यक्ष भी आप देख सकते हैं एंजल्स जिसे हम कहते हैं, और यहाँ पर बैठे हुए उनके सारे साथी उसको म्यूज़िक बजा रहे हैं, एक धुन यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश की है। और ये 4 फीट बाय 6 फीट का एक्रेलिक ऑन कैनवस पेंटिंग है जो कैनवस पर बने हुआ है। सो आप जो है यहाँ पर जो देख रहे हैं जहांगीर आर्ट गैलरी में जो पेंटिंग लगी हुई है मेरी 8 फीट बाय 5 फीट की बड़ी पेंटिंग है, और यहाँ पर मैंने रामायण से रिलेटेड एक सब्जेक्ट बनाया है और सभी माओं के साथ मतलब कौशल्या सुमित्रा कैके उनके सारे अपने बच्चों के साथ जैसे कि राम भरत लक्ष्मण एंड शत्रुघ्न सारे बच्चों को यहाँ पर शॉपिंग मॉल से, मैंने इसका टाइटल दिया है रिटर्न टू दी अयोध्या फ्रॉम दी शॉपिंग मॉल इसका टाइटल दिया है, और ये अयोध्या से 1 किलोमीटर दूर शॉपिंग मॉल में सारे शॉपिंग करके आ रहे हैं। मैंने यहाँ पे मॉडर्निटी को प्रेजेंट करने की कोशिश की है, हज़ारों साल पहले जो हम स्टोरी हम हिस्ट्री को जानते हैं या पढ़ते हैं समझते हैं उसको आज भी प्रेजेंट करके नई जनरेशन को बताने की कोशिश की है, नए तरीके से नए तौर पे नए स्टाइल में आज की जनरेशन के लिए एक मैसेज रामायण और महाभारत का यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि राम एक स्ट्रोलर में बैठे हुए हैं, उनके हाथ में धनुष है और बाण है, उसी के साथ दूसरे स्ट्रोलर में आप भरत को देख सकते हैं जो अपने राम के पादंड को पकड़ के रखे हैं, और अपने माता के साथ कैके के यहाँ पे कैके को बताया है मैंने, और उन्हीं के ब्रांड का एक स्ट्रोलर यहाँ पर देख सकते हैं, और लक्ष्मण एंड शत्रुघ्न दोनों ट्विंस थे, दोनों भाई जुड़वा भाई थे, उनको दोनों को एक ही स्ट्रोलर में यहाँ पे बताने की कोशिश की है। सारा माहौल ट्रेडिशनल से जुड़े हुआ है लेकिन टच मैंने प्रेजेंट कंटेम्परेरी टच दिया है मॉडर्निटी को दर्शाते हुए।
यहाँ पर जो आप पेंटिंग देख रहे हैं 3 फीट बाय 3 फीट का एक्रेलिक ऑन कैनवास में पेंटिंग, और ये मैंने रामायण और महाभारत से रिलेटेड दोनों सब्जेक्ट को एक ही पेंटिंग में, एक ही कैनवास में डालने की कोशिश की है। ऊपर का जो आप दृश्य देख रहे हैं, यहाँ पे द्वापर युग में भीम जो है द्रौपदी के लिए पुष्प लेने के लिए दौड़े थे अपनी बीबी की डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए, और इसी तरह से यहाँ पे राम सीता की डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए दौड़े थे हिरन को, गोल्डन डियर को पकड़ने के लिए। तो ये सारे दोनों हस्बैंड्स अपने मिसेस के, अपने वाइफ्स के डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए दौड़े थे, और दौड़ने वाली जो सीन है उसको मैंने कैप्चर किया है अपने कैनवस के ऊपर उठाने की कोशिश की है। हनुमान दोनों समय में, द्वापर युग में एंड त्रेता युग में, दोनों समय में ये थे। और बैकग्राउंड में आप टिंट में देख सकते हैं हनुमान दोनों जगह पे, उनका कलर स्कीम भी आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि रामायण में त्रेता युग में राम के साथ जब थे वो यंग थे, और उसके बाद द्वापर युग में महाभारत के समय में थोड़ा सा वृद्ध हो गए थे, तो उसको कलर्स के जरिए मैंने इसको सिंबॉलिक तौर पे बताने की इसमें कोशिश की। और ये पेंटिंग नेशनल ललित कला अकादमी न्यू दिल्ली से, जो नेशनल का कॉम्पिटिशन होता है, उसके लिए सिलेक्शन हो चुकी थी। प्लीज सब्सक्राइब आर्ट न्यूज़ वर्ल्ड एंड प्रेस द बेल आइकॉन फॉर मोर वीडियोज़।